What the fuck? There was a female voice इधर. Hey, yeah. Bat? You heard that? Sudden, no? ये इससे पहले नहीं हो रहा था ऐसा. ये बढ़े जा रहा है यार. हाँ, और ये कम हो रहा है. और वो temperature drop हो रहा है. Temperature का 77 ना drop हुआ देखो उधर पे. Like it's like a countdown चल रहा है. Goosebumps trying to just relate. Can you do one more time? There was a voice. Can you do one more time? There was a voice. Can you do one more time? There was a voice. There's a voice. अभी female voice आया. नहीं सुना? नहीं. There was a female voice. जब तूने ओ बोला just उसके पहले एक female voice आई. हाँ मुझे वैसा लगा मैं कि वही तुम दोनों में से कोई बात कर रहे हो. नहीं नहीं नहीं. It came from the PSP. I was about to ask, can you do a third time just for my confirmation? उसके पहले ही आया. Just उसके पहले. Do you think because she's not getting any other form to manifest, she is manifesting elements? Elements? मैं अभी वही सोच रही थी कि. His voice, अभी when he said gush of wind. This is a third sign. So she's making them. She's manifesting through these. मेरे ख्याल से gadgets का छोड़ दो. I think we ask this. Yeah. Cryptology. Because she's using elements of nature and she's taking the help of animal spirits. That's true. Animal spirits to manifest. That's true. And give signs. Hey. Yeah. Bat. You heard that? Hey, yeah. Bat? You heard? Hey, yeah. Bat? You heard? Bat? What's he saying? Yeah. ऐसे करके आवाज़. Yeah. मेरे को bat सुनाई दिया. Bat सुनाई दिया? हाँ, bat. अच्छा. I heard yeah. Yeah. मुझे bat सुनाई दिया. Bat. ऐसा. Female voice again. Female voice बार-बार आ रहा है, but are you sure there is nothing around the graves? See, Dona कुछ तो बोली वो. कुछ तो वापस बोली. Rona, Dona कुछ तो बोली. She's manifesting now. Now she's getting the knack of it. She's getting the understanding. समझ रहा है उसको. सोच तो भी सोच. Hey. Wait, wait, wait. समझ रहा है उसको. सोच तो भी सोच. Hey. Wait, wait, wait. समझ रहा है उसको. सोच तो भी सोच. Hey. Wait, wait, wait. There was a female voice इधर. ये कॉर्नर पे. कोई ह्यूमन फीमेल तो नहीं है? नहीं है, but then it was clear as a day. मतलब यहाँ से आया and मैं इसलिए टर्न किया बोलने को कि फीमेल वॉइस आया करके when you said कि outside. हाँ, you should check actually. वो कपल जो थे यहाँ पर. नहीं, वो तो गए गए. बहुत क्लियरली आवाज आ रही है अभी इसमें. वो उस अरे आई हर्ड इट. इफ आई एम हियर. अगर मैंने सुना है वो कैमरा में कैप्चर हुआ. दिस ट्रू. ओ वन मोर करूं. वन इसको मैं राउंड मार के आता हूं. रिकॉर्ड इट. फक दैट वाज क्लियर. वेरी क्लियर. रिकॉर्ड इट. Fuck, that was clear. Very clear. Very fucking female voice that was. आप फिर से आवाज करो. You want me to go around? आप मुझे manifest करके दिखाओगे? सिर्फ एक बार yes बोल दो. I'm getting pointed towards that place where I said na dumping वहाँ पर होती थी. I'm getting out this over there. Yeah. जहाँ पर dump मैं बोला ना वहाँ पर flowers वगैरह dump करते थे. So probably something is there around there. I was drawn towards that place. So फिर से वही ये हो रहा है. See again क्या बोला? There are male voices also. See अभी भी नहीं सुनाई दिया.
कहीं पे कुछ तो माइक की आवाज आ रही, कुछ तो आवाज आ रही है, मुझे नहीं सुना। नहीं, वो सुपर बाइक गया था ना, वो कहीं तो दूर है। नहीं नहीं, बट इट हैपेंड लाइक ये वॉल के उस तरफ, लाइक ट्राइंग टू सिंग काइंड ऑफ करके हम करके बंद हुआ। नहीं हो रहा अभी, अभी हुआ, अभी हुआ। ये क्या है? दैट्स अ बाइक, वो जो सुपर बाइक गई ना, ही इज ड्राइविंग। या Do you think it's the same female जो आप लोगों को सेंस हो रही थी? वही है, and she is definitely trying to say उसके साथ क्या हुआ है, which we already know, and I think she just wants to leave. इसमें वही पूछ सकता है, just to give us a yes. You ask. Do you? जो भी आप हैं, डू यू वॉन्ट टू लीव दिस प्लेस, लीव द पेन बिहाइंड एंड गो टू द स्पिरिट वर्ल्ड, द बेटर वर्ल्ड? इट्स अ बेटर वर्ल्ड, मच मच बेटर देन दिस वर्ल्ड। आपको वहाँ पे पेन फील नहीं होगा। यू कैन जस्ट से अ यस। चेक इवन ऑन द EMF. Was it a female or male voice? Nein, it sounded like a grunt. Nein, haan, it wasn't a very clear voice. Making a very bad headache actually right now. Let's go to that spot. Your heart spot. Heart spot. Yeah, but uska... And then try to help. Nein. इसका क्लोजर यहाँ करना पड़ेगा, बिकॉज वहाँ पर अलग है। इसका क्लोजर यहाँ पे करना पड़ेगा बिकॉज वहाँ की एनर्जीज अलग है, वहाँ पर वो बॉय की एनर्जी है। शी हैव वाज टेलिंग अस अबाउट बोथ द इंसिडेंट्स, व्हाट हैपेंड विद हर एंड व्हाट हैपेंड विद दैट बॉय। सो उसका क्लोजर इधर करके फिर उधर जाना चाहिए, इज व्हाट आई फील। द टेंपरेचर ड्रॉप्ड यहाँ पे, बिकॉज आई एम गेटिंग गूज बम्स। ये दिख रहा है कि यहाँ पे EMF में वो आ रहा था, यू नो, वो टेम्परेचर ड्रॉप हो रहा है। दिस इज नॉट द, यार महाराष्ट्र में अभी थोड़ी ऐसा चिलिंग वाला ठंडा रहेगा, और मेरे को ऐसा गूज़बम्स आ रहे हैं, सो दैट्स हाउ आई एम। 0.2, ये बैटरी गई पूरी इसकी, इसकी बैटरी गई। नहीं फील हो रहा है किसी को? क्या फुल स्क्रीन रिप्लाई जो बंद करके रखे साहब भैया, कम हियर। कम हियर एंड फॉर सम टाइम। दिस स्पॉट इज कोल्ड है ना? Then where I was standing, है ना? The spot is cold. Yeah, and it's only that spot. Go पीछे नहीं होगा, even though it's closer to that part. And you felt her standing here only, no? हाँ, I saw, no? And yeah, I heard of the voice. यहाँ पर chill नहीं है. नहीं, यहाँ पे नहीं है. So she is standing. It's only this spot. She is standing ये corner में. It's exactly here कि temperature ये है. EMF ये तो 0.4 गया, ये पूरी battery गई. पूरा एकदम लाइक आई कैन वेयर अ जैकेट स्टैंडिंग हियर, सर ठंडा। कौसम यू वांट टू फील भाई? एग्जैक्टली तो गैजेट्स है ना, वहां पर खड़ा हो। सी वो सी सी टेंपरेचर देखो, टेंपरेचर फ्लक्चुएटिंग समथिंग। ई आई आवाज, फीमेल वॉइस आया फिर से। हां, लेट कौसम फील। हां, मिलन तक फोकस रहो। व्हाट द फक, what the fuck, what the fuck, stand here and just feel, just let your guards as in, just you know, as a chhatka maar ke stand. It's different. It's different. It's different. And it's a different kind of thanda actually. Yahan par garmi hai.
उधर तो इट्स वेरी अलग. द टेम्परेचर आई थिंक जब हमने देखा था इट वॉज 82 समथिंग एल्स. 83 पे था पहले, है ना, 83 से ड्रॉप हुआ है. इसके लिए मैंने फारेनहाइट में रखा था, सर ने ज़्यादा टेम्परेचर दिखाएगा. 82.2 से 82 आया. Can you make it to 81 if you are here? Yes. It already happened. हो गया. Thank you so much. It's coming उधर उधर. हाँ. If you need help, can you make one final noise and we will help you out. ये बंद करो उसके लिए. नहीं उधर से भी आ सकता है ना. हम लोग बाकियों की आवाज सुनते हैं. ऐसा है कि जैसे कि लाइक मैंने पूछा 81 तो 81 तक आया था. इट वेंट बैक टू 82. फिर से कर सकते हैं, फिर से थोड़ा एक टेंपरेचर ड्रॉप करके बता सकते हैं. यहां पे कैन मेक इट टू 81 आप कर सकते हो. हां फिर वैसा है. कुछ तो बोलो. नाइस, थैंक यू. Try for 81. It can be 81 point anything. Just 81 तक आना है. आपने इसे भी पहली बारी किया था. Okay, गया. Yes. Yeah, it's trying. Thank you. That's nice. It's trying. Hmm? It's trying. It's basically manifesting quite differently. Yeah. Hmm. But quite aggressively also. Like she's because she's getting bits. To huh, exactly. Nah. And because she's getting ke sabko isko samajh pa rahe hain. And she's like, acha ye log mere ko sun pa rahe hain. Acha ye pata chal raha hai ki main hu. So she is doing more of those. She's gathering all the because power. The drop of temperature, I'm feeling it here now with me. It has gone back to 82.1. Dekho. It is thoda moving that side Wahi. Towards you. यहाँ पर इसको क्लोजर देते हैं. ये बंद कर. हाँ इट इज एनफ रेस्पॉन्स. या दैट पास ऑफ दैट रेड लाइट थिंग मिलन इज रिकॉर्डिंग वेयर. अभी इट वाज लाइक द सेम स्पॉट दैट वी टॉक अबाउट. हां वहां पे अभी इट वाज लाइक समवन वाज स्पीकिंग एंड देन इट वेंट अगेन. सो इट्स मैनिफेस्टिंग थ्रू दैट आल्सो. वो कुछ दूसरी एंटिटी है. हाँ इट इज डिफरेंट. इट इज डिफरेंट. इट इज अ डिमोनिक थिंग. पीछे से ऐसा ये कर रहा है. पीछे से वो आ जा. ट्राइंग टू लियर. हाँ इट्स अ वेरी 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 इविल अग्रेसिव एनर्जी. यहाँ पे क्लोजर दो उसको. क्लोजर देना है बट इधर अनदर सच थिंग उसके बाजू में क्या है. वो ऐसा ह्यूमनॉइड शेप कैसे दिख रहा है. नहीं मतलब वो वो टॉर्च के मार दो उसके ऊपर. नहीं नहीं एक्चुअली क्या है ना पेड़ वेड़ भी है ना. पेड़ आजू बाजू में बहुत. हाँ इसलिए उसको क्योंकि हम एक को देख रहे हैं हिमानर शर्फ में तो वो भी काइंड ऑफ माइंड प्रोजेक्ट करता है. इट वेंट बैक टू 82 एंड स्टेड देयर. सी ना ओनली फॉर द आंसर्स इट मैनिफेस्टेड इट. इट जस्ट ड्रॉप द टेम्परेचर ओनली व्हेन वी आर आस्किंग क्वेश्चंस. अदरवाइज इट्स स्टेडी ऑन 82. So we go down and do the closure over here. Nahin, here. We do it yeah, here. Because here she has manifested. Yeah, here manifest over here. She's waiting. I'm telling you, she's waiting. There's a better word waiting for you. So. तो इस पे नहीं recording कर रहा? अभी just बंद किया मैंने. Save कर. But because मैं इसमें recording कर रहा हूँ, I'm not able to use the obvious. तो इसलिए दोनों कैरी करने के फोन्स. समझा. ए रुक ना क्या तू रुका ना वो ना या तो मेरे से एनर्जी ले रही कुछ तो चल रहा है उसका मेरे साथ. एनर्जी ले रही होगी क्योंकि आई एम 0.1 पे देखो सब कुछ है ना. काफी मैं ये में हूँ एज इन डिस्कम्फर्ट में हूँ फिर आगे से. मैं बोलूँ ओबुलस लगा ले कोई और फोन पे ऑडियो रिकॉर्ड कर लेगा. हम आई हैविंग फीवर क्या चेक 0.2 नहीं वो क्या 0.3 पे जाके अटकाया हो. कॉन्स्टेंट 0.4 आई एम टेलिंग यू शी इज 0.5.
वो मस्त दिखा रहा है वहां। होल्ड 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 ना, ग्राउंड करने का फिर दो करना क्या है। 0.6 समर 7 पर तो ज्यादा ग्राउंडिंग हो गई। 0.8 व्हाट द हेक है ये मैं कहां से आ रही है अभी। 0.9 वो कॉन्स्टेंटली बढ़े जा रहा है। दिस इज थोड़ा सा अनयूजुअल। 1.0 कैमरा ऊपर निकालो थोड़ा। नहीं वो तो बाद में कैमरा नीचे किया। ये क्या हो रहा है भाई? 1 पे गया। 1.1 कॉन्स्टेंटली इट इज इंक्रीजिंग। 1.2 व्हाट द हेक इज दिस? ये क्या रीड कर रहा है सडनली? 1.3 वो बढ़ के स्टेडीली बढ़ रहा है। स्टेडीली बढ़ रहा है वो। इंडिया आटा पास है पास तो रीडिंग नॉट नहीं बट जस्ट जो देख रहे हैं उनको ये नहीं पता। अब ऐसा नहीं लगना चाहिए। टेम्परेचर हियर इट इज गोइंग 81.65 ओ नॉइस है। ये बढ़े जा रहा है यार 1.4 और ये कम हो रहा है और वो टेम्परेचर ड्रॉप हो रहा है। टेम्परेचर का 77 ना ड्रॉप हुआ देखो इधर पे। लाइक इट्स लाइक अ काउंटडाउन चल रहा है। यू कैन नॉट कैन लेट्स डू वन थिंग नो उसको ऑफ करके तो देख क्या चल रहा है। इतना भी क्या घुस गया घोस्ट इन द मशीन। व्हाट इज दैट जस्ट कर के गिरा अभी ठीक देख रहा बढ़ रहा है। रिकॉर्ड इट दिस इज सडन ना ये इससे पहले नहीं हो रहा था ऐसा। हाथ में पकड़ो पूजा ये क्या सीन है कुछ तो गड़बड़ है रहा इधर पे बिकॉज इवन सी अभी मुझे भी हेडेक थोड़ा ये हो रहा है तो ईएमएफ यहाँ का इंक्रीज हो रहा है शायद से कुछ तो गड़बड़ है। Temperature, everything went back to normal. Hmm. 22.5. Just quickly. ये तो गया भी battery. खत्म battery. नहीं अभी तो डाला। मैं बोलूँ यहाँ का closure. It's on one. सुन रहे हो? हम्म. यहाँ का closure. Do you think she is still around? I have a feel वो हुई उसका cleansing चल रहा था. She was releasing. Energy? हाँ. नहीं मैं क्या बोल रहा हूँ मैं क्या? Why I'm asking for closure is not only because of her. हाँ और भी इतने लोग भी शायद से होंगे बहुत सारे हैं जिनको जाना होगा बहुत सारे हैं। Okay. Yeah, because of I think you will be representing people. लोग जो comment करते हैं कि हम लोग आंख बंद के क्या करते हैं and what is that golden light thing that we keep on doing. So basically to answer a lot of those questions, golden light basically हम ऐसा कुछ light bulb नहीं लगाते ऊपर से कुछ golden light नहीं आता। It's basically a very metaphysical way of helping out the spirits. अभी अगर हम लोग कुछ spectrum of light नहीं देख पा रहे हैं नहीं बुला पा रहे not necessary it is not out there, not necessary spirits देख नहीं पा रहे। So what we are trying to do here is basically guide them through a particular color of light that they can cross over and reach the spirit world. It can be any color of light, but why golden? Because हम लोग 1, 2, 3, 4, 5, 6 लोग हैं या फिर 4 लोग हैं या 5 लोग हैं। Everyone can imagine and visualize the same thing. अभी बात क्या है जैसे हम लोग constantly बात करते हैं belief. अगर आप believe करते हैं ये मेरा पैर था कि ये था कि ऐसा कुछ गोल्डन लाइट है एंड द स्पिरिट्स आर गोइंग वही बिलीव मैनिफेस्ट हो जाती है इन द फिजिकल वर्ल्ड एंड दैट्स हाउ द स्पिरिचुअल वर्ल्ड आल्सो गेट सम हेल्प बिकॉज ऑफ द कांस्टेंट थिंग्स दैट वी आर गेटिंग। इवन तो हम लोग का इन्वेस्टिगेशन खत्म नहीं हुआ है हमने सोचा द साइकिक्स थॉट ऑल थ्री ऑफ देम ऑल फोर ऑफ देम जो लोग भी सेंसिटिव हैं दे थॉट इज द राइट टाइम कि हम यहाँ के जो स्ट्रक एनर्जीज हैं हम उनकी कुछ तो मदद करें या फिर कोशिश करें मदद करने की। So that's what we're trying to do. So what you are going to do, Kostavis and Sajanya, of course. हम लोग क्या करने वाले हैं? This part you have to remember के we all are going to close our eyes. हम आँखें बंद करने वाले हैं. With our highest form and highest form of energy, not in the low form. आपके तबीयत में भले ही साथ body के साथ कुछ ना कुछ चल रहा होगा, but we can all reach that higher state through our belief. हमको belief करना है कि हम लोग वो higher state में जाके we are kind of calling in the divine golden light
whatever कहाँ से आती है generally it will come from the sky. So what we are going to do is I'm also going to say it कि आपको visualize करना है कि golden light is coming and it's like coming like a tube, like a cylindrical thing, जैसे जो alien का जो होता है, it's falling right here. हम लोग के बीच में हो रहा है. And any spirit who needs any kind of help, not just the one we communicated, but anyone जिनको help की ज़रूरत है, वो ये light के नीचे आएंगे and they will go up अपने आप. They just have to come and stand under the light, but the light will only stay for 10 seconds. That's 10 seconds is actually for us, क्योंकि उनको नहीं time का ज़्यादा ये होता, because they go beyond the dimension. It's for us कि हम उतना देर ही बुला रहे हैं. हाँ. So it's for us and for the viewers who are watching. ऐसा 10 second तक उन्होंने किया. 10 second के अंदर जिनको जाने को चले जाएंगे. जो नहीं गए, that is their decision to stay back. The main is a very very strong intention from our side that all who need liberation are coming and leaving via the help of this light. Yeah, easy. Yep. Yeah. Milan, wait for me. Everyone, please close your eyes and with your highest form, with the help of your higher self, visualize there is. Everyone, please do visualize with the help of your higher self that you are calling in the divine golden light. It's all beautiful and all divine, and it's here for our help. You can visualize it coming straight from the sky and falling right in between. Idhar hi, hum log ke samne hi hai wo. And just attach your intention that whichever spirits need liberation, whoever is ready to cross over, should just merge with this light. Yeah. We'll count till 10 and they have that time to cross over. And if you can all visualize the golden light, just give a nod so that I can see. Yeah. Yes, it's here. It's right here. Getting stronger. Yeah. And anyone, any spirit, all spirits who need help, this is your time. All you have to do is just come and stand under the light. बहुत सुंदर है, आपको लेके जाएगा वो जहाँ भी आपको जाना है आपकी दुनिया में. ये दुनिया में we understand there's a lot of pain and all, and you have been suffering for quite some time. I think this is your chance to end those sufferings. All you have to do, आपको बस आना है light के नीचे, खड़े होना है and see how you are going to the spirit world. It's a portal to the other dimension. एंड बट अनफॉर्चुनेटली क्या है कि ये जो है, जो लाइट आपको दिख रही है, आई एम श्योर सबको दिख रही है, इट विल ओनली स्टे फॉर 10 सेकेंड्स ह्यूमन टाइम. 10 सेकेंड के अंदर ये बंद हो जाएगा का मतलब ये है कि हम और ज़्यादा उसको होल्ड करके नहीं रख पाएंगे, हम दूसरी जगह पे चले जाएंगे. सो इफ़ यू वॉन्ट टू क्रॉस ओवर, दिस इज योर टाइम स्टार्ट्स नाउ. स्टार्ट्स विथ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Thank you everyone. And जो लोग रुक गए, that is completely your decision. You can cross over when you wish to. I have goosebumps, man. मेरे वाले पूरे body में goosebumps हैं. मैंने बहुत वो देखा था. बहुत भागे हैं. वो पता है what I saw? ऐसा रहे कॉस्टोव को बाजू हट रहे हैं. ऐसा करके. You also felt something similar? हाँ. Yes. And just before the gust of wind, there was a noise right here. ऐसा खर करके इधर एक आवाज़ आया. It was not a bike. No, that was not a bike. I heard that. Heard, no? I first thought ki Kaustubh hila kya. Lekin Kaustubh udhar nahi hilega uske upar. Haan, exactly. Nahi. They were literally going through us. Yeah. They didn't want to miss the chance. Many of them have gone. But this one probably was scared in the beginning is what happened. She crossed over. But then she was like, नहीं, मेरे को जाना है.
क्या है वाला मैं जिसको पढ़ता हूँ कैसा होता है वाला मैं क्या लाइट जब वाइट लाइट या गोल्डन लाइट इफ इट पासेस थ्रू अ प्रिज्म तो डिफ्यूज होता है. सो दिस एलिमेंट्स ऑफ दिस अर्थ जब हम पैदा होते हैं ये शरीर की जो डेंसिटी होती है उसके अंदर से जो लाइट आ रही है बाहर ना वो स्प्लिट होके आता है. सो एक बार शरीर की डेंसिटी नहीं रही अब मर गए तो आपका जो सोल का जो ये है कैपेसिटी है लाइट को डिफ्यूज करने का वो जब मेल्ट हो जाता है इट गोज बैक टू द वाइट लाइट तो उसका जो डिफ्यूजिंग है वो कम हो जाता है या तो कम नहीं तो खत्म ही हो जाता है. दैट इज एग्जैक्टली क्रॉस ओवर कि नाउ दे हैव रिलीज्ड द लाइट दैट इज द एनर्जी फ्रॉम द मेमोरी तो वो निकल गया. तो वो दैट इज एग्जैक्टली व्हाट इज हैपनिंग. ये कोई मनगढ़ंत कहानी नहीं कि हमने ऐसी लाइट हमको तो नजर नहीं है ऐसा नहीं है. वंस यू आर देयर यू हैव टू गो बैक टू नथिंगनेस. तो नथिंगनेस इज दैट लाइट जहां पर आपका क्रॉसओवर हो जाता है. एंड इवन द क्रॉसओवर हैपेंस इन स्टेजेस लाइक पोस्ट डेथ इट्स नॉट इमीडिएट द क्रॉसओवर हैपेंस इन स्टेजेस. सो जो फाइनल स्टेज होता है वहां जाके ये लोग अटक जाते हैं फंस जाते हैं. सो दिस इज दैट फाइनल कट ऑफ द लिंक एंड देन दे क्रॉसओवर. सबको नहीं देखा सर्जन सो आई थिंक दिस इज डन एंड डस्टेड फॉर टू नाइट. इट्स ऑलरेडी टू लेट एंड कौस्तव का प्लान था कि वो मिड तक रहेगा लेकिन आई थिंक मिड वे में मेरा भी ये मैंने डिसाइड किया कि अगर वो है एंड इफ इज सो मच इनटू इट आई थिंक ही शुड स्टे टिल द एंड टू गेट अ क्लोजर. पता चला वो भी घर में जाके सोच रहा क्या हुआ उसके बाद. मैं नहीं था बट कौस्तव हाउ वाज योर ओवरऑल एक्सपीरियंस इन लाइक वन लाइन और टू लाइन. इट्स लाइक इट वाज इन स्टेजेस सो इनिशियली इट वाज लाइक आई डोंट नो इफ आई एम एक्चुअली फीलिंग समथिंग और नॉट बट इन द एंड इट वाज लाइक या आई कुड गेट एग्जैक्टली व्हाट इज हैपनिंग. सो ओवरऑल वेरी मच इनसाइटफुल इट वाज. And did you feel ऐसा डर जैसा लगा और you felt protected or something? डर तो definitely नहीं because I have been knowing you guys so like भरोसा तो उतना है about the shielding and all. Plus I was like mentally prepared also कि I am going into this because I want to experience. Okay. So Sajana, how was your experience? First intense investigation after the get. It was a very nice experience for me because in GET तो हम लोग देखते हैं कि ये सब स्लो चल रहा है and that this was very different and मुझे मजा आया. I think Vasai Fort is something. I think ये दूसरी बार हमारी टीम आ रही है. मेरी पहली बार ही है बट आप दोनों के लिए तो दूसरी बार है एंड दूसरी बार आने के बाद भी आप लोगों को कुछ अलग ही रीडिंग मिला. आई थिंक इट्स अ प्लेस which needs more investigation. This is not the closure of the entire fort, I believe. No. This is the closure only for this entity jo hamare sath baat kar rahi thi ya phir baki jo bhi the. There are many more actually who are looking for closure. So abhi ek jan ko closure mila hai and I think we'll be back. I think we have to be back. We should be back. We should be back. There's a lot of people who are inviting us at different places, locations. Itne kaane kuche hain yahan par wherein we have to go, we have to find them out and have to help them out. That's it everyone. अगर आपने यहाँ तक देख लिया है तो प्लीज जो सब्सक्राइब. हम और भी ऐसे करते रहेंगे कौस्तव जैसे और भी बाकी लोग हमको ज्वाइन कर सकते हैं इन दिस इन्वेस्टिगेशन. एंड दैट्स इट फ्रॉम द गोस्ट एनकाउंटर्स टीम. आई होप यू एंजॉयड एंड या स्टे ब्लेस्ड एवरीवन अंटिल देन. बाय बाय. बाय बाय. देयर इज नथिंग टू चीयर्स बट या चीयर्स.